रेलवे पुलिस फोर्स में एसआई की एक बड़ी वैकेंसी का अनाउंसमेंट है। नोटिफिकेशन अपडेट हुआ है। डेट फॉर्म आने का कमिंग सून पे रखा गया है कि कभी भी डेट अपडेट हो सकता है। हालांकि आरपीएफ में एसआई के लिए नोटिफिकेशन अपडेट हो चुका है। 20 से 25 साल के उम्र वाले जो भी भारतीय युवक हैं, हाँ, वो चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, यूपीएसआई आरपीएफ में एसआई पद के लिए आप फॉर्म